अगर आप लोग कॉमेडी रील्स या कॉमेडी ब्लॉग वीडियो बनाते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आप लोग को नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना सिखाऊंगा, और भी बिल्कुल फ्री में। आप लोगों को तो पता ही होगा बिना साउंड इफेक्ट के मज़ा नहीं आता, इसीलिए साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना काफ़ी ज़रूरी है और यूज़ करना भी। तो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए आज वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ़ोन के स्क्रीन पर आ जाना और अभी आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर देना होगा। ओपन करने के बाद सर्च कर देना। यहाँ आपको सर्च करना होगा myinstant.com। तो ये हमारा आ गया, तो मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ। टैप करने के बाद पहले वाला वेबसाइट पर टैप कर देना फिर से, ठीक है, देख सकते हो मैं टैप कर दिया। टैप करने के बाद जितना भी ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट होगा अभी चल रहा है जो ट्रेंडिंग में, सब ओपन होकर आ जाएगा, देख सकते हो। आप लोग एक बार सुन के भी देख सकते हो यहाँ पर टैप करके। तो मैं म्यूट किया हूँ, आप लोग को सुनाई नहीं दिया होगा, आप लोग को सुनाई नहीं दे रहा होगा, मैं म्यूट किया हूँ, इसीलिए आप लोग टैप करके सुन लेना। जो वाला आप लोग को पसंद आएगा वो डाउनलोड कर लेना, ठीक है। डाउनलोड का प्रोसेस भी बता रहा हूँ आप लोगों को कैसे डाउनलोड करते हैं। तो जिस भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हो उसके ऊपर टैप कर देना। टैप करने के बाद देख सकते हो नीचे आप लोगों को डाउनलोड वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर टैप कर देना। टैप करते ही आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। काफ़ी सारा साउंड इफेक्ट है जो अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, जो इंस्टाग्राम में ट्रेंडिंग में चल रहा है, जो वो सब है यहाँ पे, सब अवेलेबल है, बिल्कुल नो कॉपीराइट, बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। ओके गाइज, तो ये वेबसाइट कैसे लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और पहले से पता था या नहीं बताना कमेंट करके।